शहर तस्वर ये क्या है ये तरीकत का कानून है और सुन्नत कराम है।, है तरीकत का कानून है और सुन्नत रसूल है सुन्नत सहाबा है सहाबा कराम क्या करते थे हर वक्त तसव्वुफ पीर मुर्शिद में रखते थे हजरत सुल्तान बाबू रहमतुल्लाह ने फरमाते हैं मुर्शिद दीदार है बाहू मानो लाख करोड़ों हजाम ये तन मेरा चश्मा होवे ना मुर्शिद देखना रजा हूं इतना मीठिया मेनू सबर ना आवे बाहू के लिए है लख करोड़ा हजा हूँ हर, हर किसी की बात नहीं है उन्होंने मुशाह कर लिया था प्रैक्टिकल हो गया था जब उन्होंने देख लिया मुर्शी की जात में जलवायुदाबंदी तो फिर वो कहते हैं कि मुझे अब हकीकत की समझ आ गई साहबा क्या है लख करोड़ा है, सहाबा के दरमियान रसूल बैठे हुए अपने फरमायाद रखो साहबा तुम्हारा ईमान मुकम्मल नहीं हो सकता जितनी मर्जी नमाजे पढ़ो जितने मर्जी नक काम करो जब तक हर चीज से ज्यादा घर बार बीवी बच्चे माल दौलत हर चीज से ज्यादा तुम्हारी मोहब्बत मेरे साथ ना हो जाए तुम्हारा ईमान ना मुकम्मल है तो ये तरीका सिखा रहे थे मुरीदों को तो, मोहम्मद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये पहला ग्रोह है ना मुरीदों तो का तैयार किया हजूर ने ये वही सिलसिले चौदह सौ से आज तक चले आ रहे हैं तो फिर सहाबा कराम आपने पूछा सी फारूक से उम्र तुम्हें मेरे साथ कितनी मोहब्बत है यार, नहीं यार अपनी जान से ज्यादा नहीं ने फरमाया आगे आओ आपके सीना मुबारक के ऊपर अपना दस्ते मुबारक फेरा दम फरमाया और फरमाया आप बताओ का यार सुल्ला अपनी जान से भी ज्यादा मोहब्बत तो कानून जो है वो यही है इसके ऊपर अमल कर ले, चाहे को कर, ले अमल, चाहे आज कर ले और चाहे आइंदा को कर ले इस पर अमल किए बगैर ना कोई अबू बकर बना ना कोई उमर ना उस्मान ना अली ना बीला ना वैसे करने ये सब तस्वर शायद की खेल है ऐसे वैसे ली तो तो रसूले देखा ही नहीं और कहते हैं कि वो हजूर के आशिक है सच्चे आशिक है तो वो किस में रहते थे हर वक्त तो साहबा का नाम क्या करते थे हजूर के सामने सैकड़ों साहबा जो है वो दुनिया से उफापा गए शहीद हो गए जंगों में गजबात में तो वो दुनिया से क्या ले भाई क्या लेकर गए तस्वर शेख लेकर गए ख्याल जान लेकर गए हमें हदीस और दीन क्या बताता है कि कब्र के अंदर सवाल किया जाएगा कहीं सूरत के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है मन्रप्पों का मंदिरों का और नबी का चार पांच सवाल होंगे उसमें यह भी एक सवाल है वो सूरत दिखाई जाएगी ये कौन बता रहा है हमें शरीय मोहम्मदी शरीय मोहम्मद ही हमें बता रही है मेम्बर महराब हमें बता रहे हैं कुरानो सुन्नत बता रहे हैं कि उस वक्त तक जान छूट नहीं जब तक ये पांच सवालों का जवाब ना दे सके उसके अंदर सवाल सबसे अहम ये है कि भाई ये जो सूरत है इसके बारे में बताओ तुम्हारा क्या क्या तो जो तो पहचान रखता होगा वो तो जान लेगा बता देगा और जिसने यहां पहचान ना की वो वहां फंस जाएगा

साहबा ने पूछा कि यार यारसल्ला आपने अल्लाह को देखा अपने फरमाया कि हाँ देखा पूछा यार यारसल्ला अल्लाह कैसा था फरमाया बहुत खूबसूरत बहुत असल शक्ल में मैंने अल्लाह को देखा यह अधीज रसूल है बहुत आला असल खूबसूरत शक्ल में मैंने अल्लाह को देखा तो साहबा ने अर्ज किया यारसल्ला आपने तो अल्लाह को देख लिया अगर हमने देखना हो तो हम क्या करें आपने फरमाया तो मुझे देख लो आ, आ, आ। क्या कर लो गुण बता दिया पुलिया दे दिया फार्मूला बता दिया और फिर फरमाया कि जो जिसके साथ मोहब्बत करता होगा वो क्यामत को उसी के साथ ही होगा उसी के साथ ही उठेगा अगर आपकी मोहब्बत है दौलत के साथ तो हमें कुरान और हदीस ये बता रहे हैं कि आपका अंजाम फिर दौलत के साथ होगा अगर शोहरत के साथ है तो उसके साथ और अगर अल्लाह के बलियों के साथ मोहब्बत है तो उनके साथ जाएंगे। तो ये तस्वर की बहुत बड़ी शान है जिन्होंने तस्वर शायद पकाया इतना पकाया इतना पकाया उनको दुनिया कहती है हजूर मलंगी बाबा और आपने हमें यही कुलिया बताया हजूर बलंगी बाबा ने पहले तसवर पकाया फिर अपने मुरीदों को खुलफा को यही कुलिया बताया कि इसके अंदर ही सारी दौलत है जो जितना पका ले अच्छा अब इससे पकाने से क्या मुराद है इसका मतलब यह नहीं है कि बस आखिर बात करके बैठे रहो तस्वर करते रहो ये भी उसकी जुजियात है मगर असल बात है उनकी तालीम के ताबे होना तेरह से क्या मुराद है तो रहते थे, थे, कि की पढ़ते थे। पढ़ते जो हजूर की अदाएं थी से से मोहब्बत थी वो पीछे पीछे जो हजूर करते थे वही वो, वो करते थे चलो जंग में जाना है वो वहां चले जाते थे उड़वा देते थे अपनी कटवा देते थे हाँ हजूर की तबीयत है सैयद ने सिद्दीक पीछे से तशरीफ ले नमाज खड़ी है साहबा पीछे खड़े हैं सिद्धी केमामत फरमा रहे हैं जैसे ही हजूर पीछे से तशरीफ लाए तो तालियां बजनी शुरू हो गई और सफे उन्होंने तोड़ दी और हज़रत को हजूर सीधे जाकर इमामत की जगह पे खड़े हो गए सैद सदी के अकबर ने मसल्ला छोड़ दिया तो नमाज तो वो पढ़ रहे थे अल्लाह की चलिए तो मसला है ना किसी और का ख्याल नहीं आना चाहिए तो साबित हुआ ये तरीकत है मोहम्मद ही खुद मोहम्मद और रसूल अल्लाह ने सिखाई है